सो हेलो गाइस, तो आज की वीडियो में आपको एक ऐसी वेबसाइट बताऊंगा जहां से आप अपनी वीडियो एडिटिंग के लिए साउंड इफेक्ट्स ले सकते हैं। वो भी बहुत सारे, एक नहीं हज़ारों हैं उसमें साउंड इफेक्ट्स। चाहे आप यूट्यूब वीडियोस बनाते हैं या फिर इंस्टा वीडियो बनाते हैं, चाहे आप यूट्यूब वीडियो बनाते हैं या फिर इंस्टा वीडियो बनाते हैं, उसके लिए आप साउंड इफेक्ट वहां से ले सकते हैं। सिंपली आपको करना क्या है, उसके लिए अपने गूगल क्रोम को ओपन करिए और ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है पिक्साबाई। तो मैं सर्च कर लेता हूँ। मैं जानता हूँ बहुत सारे बंदों को पता होगा, लेकिन आपको पता नहीं होगा यहाँ से डाउनलोड कैसे करते हैं साउंड इफेक्ट। तो आपको मैं बताया तो करना क्या है, जो पहले लिखाएंगे सिंपली उसको क्लिक करना है। तो क्लिक कर लेते हैं और थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे, देख सकते हैं यहाँ पे फोटोज़ का ऑप्शन है, देख सकते हैं यहाँ पे फोटोज़ का ऑप्शन है, इलिस्ट्रेशन का ऑप्शन है, उसके अलावा वीडियोज़ का ऑप्शन है यहाँ पर। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे साउंड इफेक्ट में जाना है। यहाँ पे साउंड इफेक्ट आपको दिख रहा होगा, यहाँ से आप साउंड इफेक्ट पे जाएंगे और नीचे स्क्रॉल करेंगे, बहुत सारे साउंड इफेक्ट आ जाएंगे। देख सकते हैं ये सारे साउंड इफेक्ट्स हैं, इसमें से आप कोई भी साउंड इफेक्ट यूज़ कर सकते हैं अपने वीडियोस में और कोई भी कॉपीराइट क्लेम या फिर स्ट्राइक नहीं आएगा। तो आशा करता हूँ छोटी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।